सर्वशक्तिमते परमात्मने श्रीरामाय नमः। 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 सर्वशक्तिमते परमात्मने श्रीरामाय पृष्ठ 232। वाल्मीकि आश्रम में आके राघव ने निज शीस झुका के नमस्कार किया उसे ऐसा सभ्य सुजन करते हैं जैसा। मुनिवर ने हो हर्षित भारी उनको पूजा विधि अनुसारी। स्वागत करते आसन देते मुनि थे हर्ष बहुत ही लेते। कुशल क्षेम होकर तब सारा दिया ऋषि ने उन्हें उतारा। बोले मुनि श्री राम तुम्हारे वृत ज्ञात मुझे है प्यारे। बसो यहाँ जैसे सुख मानो भूतल यह अपना सब जानो। बोले राम मनोरथ मेरा है तो यह यही करूँ डेरा। तथा अस्तु कह करके निहारा उसने अपना भाई प्यारा। राम कथन से बल्ली गड़ाई परण कुटी लखन ने बनाई। खिड़की छप्पर सब थे भाते द्वार की वाड़ दृढ़ दिखलाते। राम ने देख हर्ष मनाया लक्ष्मण का बल यश गुण गाया। वास्तु शांति विधान बताई राघव ने वह सर्व कराई। स्नान जाप कर होम रचाया मंगल नाम राम राम। उसमें चरु बलिदान चढ़ाया मंगल नाम राम राम। मंगल पद श्री मुख से गाते मंगल नाम राम राम। विधि पूर्वक सब शकुन मनाते मंगल नाम राम राम। सिया सहित कोटि में पधारे मंगल नाम राम राम। सानुज वे मुनिगण रखवारे मंगल नाम राम राम। मिले कहते सभी मुनिजन यहाँ रघुराज आए हैं। बलकल वस्त्र देह धारे बने मुनिराज आए हैं। बलधर वीर बहुत बाके विविध वर बाण धनुष लेकर। बहुविधि अस्त्र दिव्य दीपे सजित महाराज आए हैं। रवि सम तेज दिव्य दिखे सुचारु चांद सा चेहरा। परम देवी लिए शोभा सुरों के राज आए हैं। दस युगल असुर मुनि जन को नित्य है मारते खाते। बने उनकी शरण राजा सजे सब साज
हर्ष पूरण सभी के प्रभु प्यारे हैं। सच्चे सुशील शुभ सुंदर सरस स्नेह के शुचि सागर, सजते सतेज सम सूर्य सभ्य सरदार भारे हैं। धर्म धर धीरता धारी धुरा ध्रुव सुधृति की है। धुरंधर है सुधीमति में धर्म अवतार धारे हैं। मनोमोहक मधुर मूर्ति महामोहन महामीठे, मुनि मंडल मिले गुणी पर सभी जाते वारे हैं। राम श्री राम श्री राम श्री राम, राम श्री राम श्री राम श्री राम। चित्रकूट पर बस रघुराई हर्षित हुए सिया सहभाई। माल्यवती में प्रातः नहाते संध्या साधन कर सुख पाते। मधुगंधा मोहक वनमाला लेते निरख सुहर्ष निराला। मुनिजन संगति में वे जाते वार्ता करते मन बहलाते। करते भ्रमण सहित सिया के होते कथन कलाप हिया के। भेद भाव सब भूल जिया के वह हर्षित थी संग पिया के। निरख सरित सलिला अमलासी झलमल जल लीला कमलासी। उर्मी माला चल चपलासी जलचर चाल सुचारु कलासी। बंतरु बेल लता हरियाली नव पल्लव कोपल की लाली। कुसुम कुंज कली अली दल वाली पत्रल कोमल डाल सुडाली। पाते मोद मिले सब मन संगी देख बनी बहु रंग बिरंगी। कहते राम सिए बन राय सुंदर सोहे सजी सजाई। मृदुल घास पात मन मोहे महामधुर तरुमाला सोहे। शैल शिला शोभे शुचि ऐसी शोभाशाली स्वर्गों जैसे। चित्रकूट की वरवन राजी चारु रूप लिए है विराजी। सुंदर सोहे वेणुमाल भूमि बनी है शोभाशाल। रजत रंग तरु शोभा देते अरुण वरण है मन हर लेते। निरको पंछी चित्रित नान मिलजुल गाते मोहक गाना। युगल सारंग फिरते त्यों ही अमरपुरी में सुर सुर ज्यों ही। वनचर पशु है अधिक सुहात मिले परस्पर मोद मनाते। चित्रकूट शुचि चारु सुहाना विचित्र रूप मन चित्त लुभान। सुरवन सम है सुंदर सारा भारत का सौभाग प्यारा। शची शक्र जो सुर सदनों में सिया राम त्यों घने वनों में। राम श्री राम श्री राम श्री राम। निरख परखते मन बहलाते मनु संगति में भी वे जाते। कुटिया आंगन शुचि के हारे बनी वाटिका शोभित भार। शाक पात कंद मूल खेती विकसित क्यारी कुसुमों से। कदली कुंज घने थे नीले फल अन्न शुद्ध भोज रसील। चरवण करते हरिण बनीले बारा सिंगे मोर सजीले। मुनि बालक जल से कर क्रीड़ा कभी न पाते वे भय पीड़। बैठ जुगाली करती गायें फिरती अजावी दाएं बाएं। कुटी द्वार लीपे पुत दीखे स्वच्छ शुचि सुर सदन सरीख। श्रुति श्लोक शुक में ना गाते स्वागत शब्द से मन हर जात। सिया राम जामुनि संगों में विविध विषय वर्णन रंगों में। श्रुति ज्ञान के सब अंगों में तर्क न्याय के बहु व्यंगों में। राम श्री राम श्री राम श्री राम। मिलजुल सार सरस सरसाते मुनि मंडल मन को मधुराते। विनीत भाव भूरि दर्शाते अनुपम प्रेम सुपूर बहाते। समृद्धि श्रुति के अवतरणों से सरल मर्ममय उदाहरणों से। विषम विवेचन पर करणों से उक्ति युक्ति के आभरणों से। शब्द सरित के अवसरणों से वाणी वर्णन के करणों से। कोमल कथन कला विलसाते राघव थे आनंद मनाते। राम
श्री राम श्री राम। वयोवृद्ध बन राम सनेही, राघव यश गाते गुण गेही। युवक तरुण जन मन अनुरागी, हो अनुयायी सब बड़ भागी। जय जय राम की गूंज गुंजाते, राम राग जन बीच बसाते। रहते हो उनके अनुसारी, राम कर्म के सुव्रत धारी। चित्रकूट की दिशा चारों में, जलथल पर्वत घरवारों में। राम नाम धुन जाते गाई, राम गुण गण देते सुनाई। राम सिया राम श्री राम श्री राम। सिया राम थे सुंदर ऐसे, सबके प्राण प्रिय हों जैसे। मुनि नयन के बने वितारे, शत शत मुनि मन जाते वारे। भाई दो सीता सुख देने, त्रैविद्या बने त्रिवेणी। जन तारण कारण अवतारी, आए होवे विग्रहधारी। राम श्री राम श्री राम श्री राम। राम श्री राम श्री राम श्री राम। उधर सूतमतिमान अगले दिन साए समय, लिए हुए रथियान पहुंचा पुर में भी मना। हर्ष उल्लास विहीन पुर देखा उसने तभी, जन सब आतुर दीन दिखे उसको तब वहां। आता उसे निहार सहस्त्रों जन दौड़े तभी, कहा कहो है सार। बोले दुख से पूछते, बोला वह कर जोड़। बलात्कार से ही मुझे दिया राम ने मोड़। मैं दुख पाता आ गया राजभवन के लोग, देख राम बिन सूत को करते गहरा सोग। हा हा कहते रो उठे अष्टम ड्योढ़ी पार, कर भूपति को वह मिला झुक कर नमस्कार। समाचार उसने दिया भूपति बने अवाक, राम कथा सुनकर तभी रहे लगाए ताक। पर मूर्छा में थे पड़े कौशल्या दुख साथ, बोली रोती दूत यह आया है हे नाथ। तजकर मेरे राम को पूछो तो कुछ बात, कैसे हैं वे विचरते मृदु मनोहर गात। महाविशंबन घोर में कैकई तो पास, है नहीं यहाँ देव जी क्यों हो भीत उदास। निर्भय हो सब पूछिए ऐसे करती शोक, रानी रोती हुई तब कटकर लता शोक। गिरे तथा वह गिर गई उसको पड़ी अचेत, महिला मंडल देख कर आंसू से भरनेत। अतिरोदन करने लगा निसरुदन का नाद, नर नारी सब नगर में दारुण दुख विषाद। गूंज गूंज भरने लगा धृति अंत में धार, थाम कलेजा भूप ने कहा कह समाचार। सूत वे कैसे हैं सब कहिए कोमल अंग, कंकर कांटों पर चले बंधु सिया के संग। कैसे करते वास हैं करके नंगे पैर, कांटे नुकीले सह सब रहित द्वेष व वैर। क्यों कर दिन है काटते साग पात वन बेर, कैसे खाते हैं कहो चल अबेर सबेर। कैसे पथ है लांगते कहना आद्योपांत, उनका कर्म कलाप सब रहते हैं किस भांत। अतिशय घनवन घोर में जोड़े दोनों हाथ, सूथे को थाम कर धीमे सुर के साथ समाचार देने लगा। राघव है नरराज लक्ष्मण सीता सहित ही मन में रहे विराज। हर्षित निर्भय सर्वथा उनके मनोविचार, विमल शांत है उच्चतर किंचित नहीं है विकार। उनके मान
मानस देश में झुककर बारंबार कहा उन्होंने था मुझे मेरा कह नमस्कार। कुशल पिता को पूछियो माताओं को मान देना मेरी ओर से तीनों मुझे समान चरण वंदना स्थान है। सीता बहुत विनीत नमस्कार करती तुम्हें सासों को सप्रीत कही उसने सुवंदना। लक्ष्मण बलयुत वीर सेवा करता नित्य है नमस्कार वह धीर कहता था तुम सर्व को आदि अंत तक सूत वर्णन करता ही गया अपना सिमर सुपूत राजा मूर्छा से गिरा। कौशल्या तब सुन ये कहानी नयनों से बरसाती पानी बोली पति को देती पीड़ा जिस पर थी कटुकाल कुक्रीड़ा। भूप विख्यात हो सत्यवादी ना हो कलह कर और विवादी सब गुण गण होते भी स्वामी पुत्र तजा क्यों जग में नामी। कैसे तरुणी सीता भामा सहती है वन दुखड़े वामा मृदु शैया पर सोने वाली रहे तृण पर सब रातें काली। स्वादु रसीले भोजन खाती शतरस युत जो भोग लगाती कड़वे कसैले पत्ते भाजी खा रही है वन में विराजी। गीत सरस में जो प्रवीणा सुनती सितार वादन वीणा सिंह गर्जना सुनकर कैसे जिए सहेगी दुर्दिन ऐसे। तूने तजा क्यों पुत्र प्यारा जो था मेरा एक सहारा जो वह वर्ष बिता कर पूरे आवे तदपि न चिंता चूरे। भरत ने जो पद वर्षों भोगा राघव चित्त न उस पर होगा। लेगा वस्तु कैसे पराई खाए नहीं वह पर की खाई। जैसे झूठन विप्र न खाते उच्छिष्ट यज्ञ रचे न जाते। बचे पदार्थ की बलि देना यजन दोष है सिर पर लेना। त्यों जो भूमि भरत ने भोगी राम वृत्ति ना उस पर होगी। पर भुक्त पद वह ना लेगा झूठन व्रत सब ही तज देगा। असुरों से जो जाए न जीता वह विचरे वन में सह सीता। जिसके बल की धाक पड़ी है उसकी चर्या कैसी कड़ी है। भूतल भस्म करे जो सारा वीर धीर कभी नहीं हारा। मछ बच्चों को खाता ज्यों ही राम पिता ने मारा त्यों ही। रानी की सुन दारुण वाणी राजा की काया थर्रानी। लंबे सांस बहुत वे लेते अचेत रहे चिर तक ना चेते। चेतनता जब उनमें आई चित्त शक्ति उनकी चमकाई। कर्म किया अपना था जो ही स्मरण हुआ उन्हें तब सोई। बोले वे देवी है सच्चाई अति दया तुझ में है भलाई। ऊंच नीच जग की तू जाने धर्म कर्म सुकृत पहचाने। सती सदा पति को सुख देती वह विपद में भाग है लेती। जो बातें तूने कह डारी सतियों का यह धर्म न प्यारी। हाथ जोड़ विनती है मेरी इसमें समझ न शोभा तेरी। पति वचन यह सुन सयानी हो गई तभी पानी पानी। पति अंजलि निज शीस लगाती पश्चाताप से पीड़ा पाती। बोली बोली देव क्षमा कर देना मन में मेरे वचन न लेना। अन्याय मुझसे हो पाया जो आपको मैंने सताया। देव सत्यवादी हो भारे धर्म धुरा हो मेरे प्यारे। शोक ने मेरी मति बिगाड़ी बुद्धि चेतना समझ उखाड़ी। पता न मैं क्या हूँ कह जाती अस्त व्यस्त बनी अकुलाती। शोक धृति विवेक
क्षमा करो मेरे सुखदाई। सुत वियोग सहा ना जाता, इससे मस्तक है चकराता। रानी मति को देख ठिकाने, सुख संतोष भूप ने माने। ऐसे बातें करते आई, दिशा निराशा साथ न लाई। रात छठी में भूप वियोगी, हुआ सचेत यथा हो योगी। रात्रि बीत रही थी आधी, भूपति तज कर मानस व्याधि। बोला मैं हूँ देवी सुनाता, तुझे कर्म का भेद बताता। जैसे कर्म करे जन कोई, वैसे फल पाता है सोई। जैसा बीज भूमि में बोवे, अंकुर फल वैसा ही होवे। जो करनी करता है जैसी, उसकी गति होती है वैसी। कर्म फल पर कर्म फल पर दृष्टि न लाते, जो जन उल्टे कर्म कमाते हे राम जी हे राम। अंधाधुंध में बन अन्यायी, करें पाप की बहुत कमाई। फल वेला पछतावे ऐसे, विष भक्षण कर बालक जैसे। आम काट जो ढाक लगावे, पुष्प देख कर बहुत हर्षावे। फल समय बहुत ही पछतावे, कर मल मल कर ही रह जावे। ऐसे हूँ मैं अब पछताता, किए कर्म का कटु फल खाता। जो बीजी थी मैंने खेती, आज फली जीवन हर लेती। किए सर्व आए हैं आगे, अब संस्कार पुराने जागे। कुमार काल मुझ पर जब था रानी भरपूर, आधी रात अहेर को मैं जाता बहु दूर। शुभ वेद्या शब्द वेदनी सिद्ध बनाने काज, वन में जाता रात को मैं सब सज कर साज। वर्षा काल था एकदा जब जल थल थे एक, हरणयूत चीते बहुत फिरते सिंह अनेक। वन सरब थे हरे भरे, बड़े हुए थे घास। नहीं दिवस में दीखते वन पशु फिरते पास। एक रात को मैं तदा थाम धनुष बरबान, सरयू तट की वनी में कटा धनुष को तान। गर्जन करते सिंह थे गूंज रहे नद तीर, दौड़े फिरते जीव थे नाना क्षेत्र शरीर। वन भैसे थे भागते कवि शशक श्रृगाल, फण फटकाते फूकते बड़े विशैले व्याल।
हंसती रहे थे दौड़ तब उल्लू रहे थे बोल। मींडक मोद भरे सब करते अधिक किलोल। नद तट पर तब था खड़ा मैं सब ले हथियार। सीध बांध कर दबक कर करने को प्रहार। सुना नाद मैंने तभी डब डब का उसका। जल में समझा हस्ती में सूंड रहा है डांग। शब्द सीध पर सर तुरत मैंने मारा तान। आहा नाद सुना तभी मैंने अपने कान। मानव वाणी मान कर मैं खेदित धर ध्यान। सुनता था तब वचन ये किसने मारा वाण। जल भरते इस काल में मेरी की क्यों घात। हनन तपस निर्वैर का कहा कर्म उत्पात। किसका बिगाड़ा है कुछ कौन किया अपराध। जिससे मैं मारा गया बनी मुनि निरपराध। दंड न देता हो कभी जो तज वैर विरोध। उस मुझको मारा गया कर वृथा ही क्रोध। बल कल मेरे वस्त्र है चरम जटा को धार। क्या मिलेगा उसको तो ऐसे मुझको मार। अपने हनन का शौक ना मुझको है लवलेश। बूढ़े मम माता पिता सहेंगे अधिक कलेश। मुझे मरावे जान कर त्यागेंगे निज प्राण। एक बार से 3 को मार गया यह वाण। ऐसी सुनकर तापस वाणी मेरी काया सब कंपानी। ऐसा मैं मन में घबराया हस्त से धनुष वाण गिराया। पीछे चल कर धीरे धीरे देखा मैंने सरयू तीरे। लहू लुहान पड़ा घर्राता था वह अंतिम सांस बिताता। जटा उसकी बिखड़ी पड़ी थी नसें उसकी उखड़ी पड़ी थी। धूल रुधिर से लथपथ भारा बना हुआ था तस तन सारा। पड़ा था नदी किनारे तापस ने यह वचन उचारे। हे राजन मैं हूँ वनवासी शांत एकांत स्थान निवासी। मात पिता मेरे हैं प्यासे वन में बहुत समीप यहाँ से। उन्हें जाकर जल था पिलाना इसलिए हुआ मेरा आना। वे दोनों हैं नयन विहीन मुझ पर निर्भय उनके जीन। सेवक हूँ मैं उनका प्यारा रात दिवस का सच्चा सहारा। बाट देखते होंगे मेरी दुखित होंगे होते देरी। उनको तो ये ज्ञात नहीं है उनका सुध क्यों पड़ा यही है। आए हैं असमर्थ में ऐसे जाने तो भी आवे कैसे। मुझे मार तूने वे मारे नयन शक्ति बलहीन बेचारे। मेरा मरना सुन कर दोई व्याकुल तड़प मरेंगे सोई। देखो ये पगडंडी जाति कुटिया तक जावे बल खाती। ये घड़ा भरा ले जाना पहले पानी उन्हें पिलाना।
रचे भेद सरव बतलाना, अपना दोष क्षमा करवाना। पर पहले यह वाण निकालो, बहुत वेदना तन की टालो। श्रवण की सुनकर सब बातें, मेरी उछल पड़ी सब आते। कर लाघव से बहुत बचाते, सहज सुगम सीखी लगाते। बल से मैंने वाण निकाला, रक्त बहा तब जो पतनाला। उसी समय उसने तन त्यागा, आत्मा उसका तन से भागा। मैंने तब वह घड़ा उठाया, कांपता मैं कुटी पर आया। सुने शब्द मैंने तब जाते, वे तापस थे अति बिलखाते। सुत सौम्य क्यों देर लगाई, अति है प्यासी तेरी माई। मोहमयी है तेरी माता, उससे वियोग सहा ना जाता। वह पढ़ कर गद गद है रोती, पुत्र पुत्र कह व्याकुल होती। कभी पिता ने तुझे चिढ़ाया, कह कर परुष हो जो सताया। पर माँ है सुत मीठी तेरी, उससे बोलो तो एक बेरी। रूठ गए हो कहिए क्यों ही, चुपचाप क्यों आज हो योई। रूठे नहीं कभी वनवासी, क्रोध बने ना हो न उदासी। नयनहीन अति दीन तुम्हारे, जा रहे कहाँ कौन सहारे। तुम हो जीवन प्राण हमारे, हम अधीन है पुत्र तुम्हारे। एक बार तो मुख से बोलो, मात तात कह अमृत घोलो। मैंने कलश स्पर्श कराया, उन्होंने कर पीछे हटाया। बोले वे सुने बिना वाणी, हम पिएंगे नहीं ये पानी। उसी काल मैंने दुखदाई घटना उनको सर्व सुनाई। कहा जानिए मुझे हत्यारा, जिसने तापस को है मारा। दया करो निज विरद विचारो, क्षमा करो मुझको अवतारो। बोले हमें वहाँ ले जाओ, मरे पड़े सुत को दिखलाओ। ये सुनकर मैं उनको लाया, जहाँ पड़ी थी उसकी काया। राम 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 राम। सुत तन को छू दोनों रोते, वे गिरे अति मूर्छित होते। बार बार थे लिपटे जाते, तन को छूते कंठ लगाते। कहते अभी ना बेटा जाना, हमको नहीं अनाथ बनाना। तुम बिन कौन कहेगा माता, वंदन चरण करेगा आता। कौन उठेगा प्रातः गाता, वेद श्रुति के शब्द सुनाता। कौन आएगा चरण दबाने, सरयू पर जावेगा नहलाने। राम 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 राम। कंद मूल कौन हमें देगा, सार हमारी कैसे लेगा। कौन पिता कह कर अति प्यारा, गले लगेगा पुत्र हमारा। सुत नहीं अब जा तू अकेला, सभी चलेंगे कल की मेला। हमें संग यमपुर को जाते, तुम ले चलो प्रेम दिखला दे। उत्तम गति वह हो सुत तेरी, जो मिले तपस्या घनेरी। सतकर्मी जिस गति को जाते, शूरवीर जिस पद को पाते। राम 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 राम।
अनन समर में हो पद जोही, मिले तुझे भी वर पद सोही। होम यजन जो बहुत रचाते, दान पुण्य के कर्म कमाते। एक पतिव्रती गति जैसी, पावे तुझे मिले भी वैसी। देवयान से बेटा जाना, काट करम का ताना बाना। दुखिया ऐसे व्याकुल होते, पीड़ित बहुत बिलखते रोते। बहुत वचन वे कहते ऐसे, प्राण रहित हुए उसी जैसे। उत्तर क्रिया करके सारी, मैंने दुख पाया अति भारी। आज मुझे सिमरन है होता, वह पाप है मुझे डुबोता। करनी समझो फली पुरानी, मम जीवन की करती हानि। सुत वियोग में जैसे वेदो, मैं भी मरूंगा दुखित हो तो। राम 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 राम। राम वियोग वेदना भारी, अब तो देवी न जाए सहारी। प्राण देह से निसर रहे हैं, नाम रूप सब बिसर रहे हैं। दे दीपक बुझा है जाता, इंद्रियों में तेज नहीं आता। पैर हुए हैं मेरे सोने, जीवन अंश हुए हैं होने। डूब रही है मेरी नाड़ी, दिल ने अपनी चाल बिगाड़ी। अचेतन काया हुई जाती, ठंडी सर्व हुई मम छाती। राम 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 राम। सांस उखड़ कर निकला चाहे, दिखे मुझको अगली राहें। हाय राम प्यारे सुत मेरे, अब कब होंगे दर्शन तेरे। धन्य वे जो जन जिएंगे, राघव दर्शन सुधा पिएंगे। करके सुकृत कर्म कमाई, राम सखा होंगे सुखदाई। मैं तो जा रहा हूँ अभागी, पावन परम पुत्र का त्यागी। भूप ने अंत राम पुकारे, तन त्याग वे स्वर्ग से धारे। राम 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 राम। प्राण पक्षी जब भूप के तन पिंजर को त्याग, सुरपद को सीधे गए सुत वियोग में भाग। कौशल्या सुमित्रा ने तब छूकर भूप शरीर, देखा जीवन रहित वै शीतल जो है मनी। आहा कर वे रो उठी ऊंचे सुर के साथ, कहती देव कहाँ गए हमको छोड़ अनाथ। सुनकर दोनों का तभी होता बहुत विलाप, राजभवन में उस समय गया रुदन वह व्याप। नर नारी सब भवन के करते आरतनाद, शोकाकुल था दीखता मंदिर सहित विषाद। वर्षा ऋतु में जो गिरी झरे नीर समतार, त्यों बहते जन नयन थे अनवरत एक साथ। सूर्य उदय होते समय पुर जनपद सब स्थान, विस्तृत हुआ वृत्त विद्युत वेग समान। शोक सरव में छा गया सब जन हुए उदास, सोने बनपुर घर सब ऊंचे राज निवास।
हुई शोक की घोषणा, दश दिश सब ही देश। गाढ़ अंधेरा था तब, छा रहा सहित कलेश। कुमार कोई था नहीं वहाँ पास उसका, उत्तर क्रिया जो करे ले राज संभाल। इससे चिंतित बहुत हो, सचिव संग हो एक, राजकाज में लग गया तन में सहित विवेक। राजा का शव तेल में रखा गया विधि संग, जिससे वह बिगड़े नहीं तजे न अपना रंग। मंत्री मंडल निपुण ने सोच विचार विधान, राजगुरु वशिष्ठ को सौंपा पद प्रधान। राजकाज चलते सभी नीति नियम अनुसार, भरत को लाने का तब होने लगा विचार। सिद्धार्थ आदि सचिव को बोले गुरुवर आप, जाओ लाओ भरत को अति शीघ्र चुपचाप। सजित सुदृढ़ अति भले अश्व बहु वेगवान, अस्त्र शस्त्र सब संग लो पथ था सब सामान। सचिव पुरोहित और से पूछ कुशल सब क्षेम, भेद न देना कुछ उसे पूरा रख करने। देना मेरी ओर से उसको ये संदेश, आओ शीघ्र हो यथा समझो ये आदेश। यहाँ आवश्यक है यति बहुत बड़ा ही काम, आओ तुरंत इसलिए तुम तज सभी विश्राम। करके सम्मति सचिव सभी निज घर में आकर लिए पाथे संग शस्त्र ले अश्व सजाकर, लेकर धन का कोश सैनिक वीर मंगवा कर चले वेग के साथ वायुवत वेग बढ़ा। अपर ताल शुभ देश लांघते हुए अग्रसर नदी मालिनी लांग देश सब सुंदर वर। हस्तिनापुर सो निकट गए गंगा को बेतर, जनपद शुभ पांचाल देखते बड़े सरिस। पुरुजांगल को लांग में बढ़ते जा रहे थे, इक्षुमती हुए पार वेग बढ़ा रहे थे। हुए विपाशा पार पश्चिम को आ रहे थे, घुड़सवार गुणवान सदश्व दौड़ा रहे। शालमली नद लांग देखते जनपद भार, कैकई राज सुदेश बीच वे सचिव पधार। नगर गिरी ब्रज धाम शोभता जैसे तारे, रात को उसमें जा उन्होंने लिए उतार। जिस रात्रि को दूतपुर में पहुंच गए थे, उसी रात को भरत को स्वप्ने देख रहे। पितृरूप को निरख विचिंतित सो रहे थे, स्वप्न बीच को मार अति दुखिया हो रहे। मलिन रूप में भूप उसने तब तो निहारा, तेल में लथपथ था जिसका देवी साथ। रक्त चंदन में लिप्त वह हो रहा था, बारा रहा तेल में डूब बिना तब और सहार। इत्यादि सब देख अति उसने उसको पाया, प्रात सभा में जा सखा को सर्व सुना। सचिव संग उस काल सभा में था ही आया, राजा को कर बिने उन्होंने बहुत बड़ा। भरत को आदर दे कुशल के शब्द उच्चारे, भरत ने पूछा क्या कुशल है पिता हमार। योगक्षेम से कहो है तो रघुराज प्यारे, लक्ष्मण भ्राता माते रहते क्या सुख स्थान। दोनों कर को बांध उन्होंने कहा तभी, आपका मुख सुवर्ण कहरा कुशल सभी। सुनिए ये संदेश हमें गुरु दिया जभी, उनके वचन है ये आओ तुरंत अभी। है आवश्यक काम इससे शीघ्र आइए, यथ संभव न आप पथ में देर लगाए। जैसे हो वे यहाँ तुरंत ही पहुँच जाइए, ये संदेश निर्देश पाते ही उठ जाए। सुनकर सब संदेश भरत नाना पे आए, बहुत विनय के साथ
साथ मस्तक उसने नवाए। कहाँ आऊंगा फिर सुअवसर उत्तम पाए, अब दो अनुमति देव रहा गुरुदेव बुलाए। उसने मस्तक सूंग भरत को कंठ लगाकर कहा जाओ सौम्य मिलूं गुरुजन को जा। दशरथ को कह कुशल राम को प्रेम दिखाकर गण को पूछी यहाँ का कुशल बता। करना अपने काम आना फिर भी समय पर, वहां से उठकर वह गया निज नाना के घर। मिले उसे उपहार शाल कंबल बहुत मिले उसे उपहार शाल कंबल बहुवर्तर, भूषण हाथी अश्वश्वान भी सुंदर शुचिवर। होकर विदा विनीत निकल वह अंतःपुर से, मित्र सुजन को मिला लगाकर अपने उर्स। लिए शत्रुघ्न संग सचकर वस्तु प्रचुर से, चला इंद्र जो जाए निकला समूह सुर से। चला वह निजपुर को लिए बहु सज्जित सेना, हुआ सुदामा पार फिर नदहादिनी में। उत्तरा शत्रुघ्न नदी तज कर बीच में रहना, उत्तरा सरस्वती सरित काट पद पाया दई। यमुना गंगा पार वे करता आ रहा था, अन्य नदी नद लांग अति दौड़ा जा रहा। वन पर्वत संभाग लांग सभी धा रहा था, अवधपुरी पर लक्ष्य वे एक जमा रहा। ऐसे पद सब लांग अयोध्या देख दूर से, बोला सारथ कह नगर क्यों हीन शूर से। शोभते बहु उद्यान नष्ट हुए किस क्रूर से, उछल पछल क्यों आज न युवक जन जलपुर से। फिरते यान न आज बाहर बहु झंझनाते, रथ झालर के साथ आज नहीं चम चमात। वेगवान बहु अश्व मिले नहीं हिन्न हिलाते, हाथी मिलते नहीं बाहर झूमत जात। सजकर सब सिंगार फिरती रहती नारियां, वेश विभूषा साथो जो के सर क्या। सज धज सजे अपार फिरे पति संग प्यारियां, कहो सारथे आज किसने सभी निवार। सुंदर सजे सुडौल न फिरते युवक निराले, कोमल कुंचित केश काले सज गुंगराल। सिर पर धारे मुकुट कान में कुंडल डाले, शूरवीर अति धीर फिरे न अयोध्या वाल। धनुष बाण को थाम न दिखे योधे जाते, खड़ग बांध सज शस्त्र फिरे न अश्व दौड़ा। चलते सैनिक संग मिले ना भूमि कपाते, बाकी मूछ कमान न ताने कहीं दिखा। सोने सभी उद्यान कहिए किसने बनाए, वाटिका बाग किसने उजाड़ दिखाए। सब पथ मार्ग राज किसने तोड़ मिटाए, राग रंग सुर गीत कैसे किसने उठाए। किसने शोभा नष्ट कर दी मुझे बताइए, क्यों बनाइए दृश्य कहकर सब समझ आए। विधवावत है पुरी क्यों ये भेद दिखाइए, बाग बने शमशान है क्यों ये बतलाई। करता बहु विषादपुर में लाया भरत रथ, उसने देखे सभी सुने पणपत मापन। दुख कलेश तब शोक गया मन उसके कोमल, बहुत पूछा तब भी किया ना किसने तो। अधमुख चलता वह गया वह राजमहल में, सुनसान था सर्व कभी जो चहल पहल। हर्षहीन थे दीन जो जन रहत टहल में, उसका बिगड़ा चित्त डूबा दिल बहुदहल में। मात महल में नहीं उसने भूप को पाए, हो चिंता में चूर चित उसका घबराए। अस्त व्यस्त सभी देख कलेजा मुख को आया, माने पहले नहीं उसे कुछ भेद बताए। काके कहीं ने कुशल है तेरे नाना, मात भ्रात ममतात कैसे है ये बता। बोला वे है जननी सुख है सब में समाना, अश्व हस्ती धन रत्न सभी ने पीछे आन। 7 दिवस में दौड़ बिना विश्राम लिए ही, आया हूँ मैं मात रात दिन एक किए। खान पान पर ध्यान कभी ना कुछ भी दिए ही, सम विषम स्थल लांग आया हूँ जीजिए। मुझे कहो तो मात सोना क्यों ये सुधर है, सब शोभा का धाम भूप पेता कहाँ पर। नृपना दिखे यहाँ मुझे पहला अवसर है, करु दर्शन में जहाँ जहाँ में उत्तम नर है। लोभ मोह की खान बोली वह सुत को वचन, भूप प्राण अवसान जानो सुत है हो गया। सुनकर उनका काल भरत बहुत व्याकुल हुआ, सका न वह संभाल। रोते अपने आप को मुख पर कपड़ा डाल, रोता वह भू पर गिरा वो सचेत चुप तत्काल। उसने पूछा फिर उसे क्या हुआ उन्हें रोग, जननी कहो विस्तार से राघव करते सोग। होंगे अब किस स्थान पर बड़ा बंधु मम भ्रात,
छीन, क्या जन निरपराधी को किया प्राण से हीन। द्वापर नारी है लखी, इनमें से वह दोष, कहिए उसने जो किया राम निर्मल निर्दोष। भेजा वन में क्यों गया राजवंश के पूत, यह कुकर्म करते नहीं सूर्य वंश सुपूत। कुल कलंकित नहीं करें बोली वह तात, राम ने कुछ अपराध ना किया न कोई उत्पात। सुन कारण वनवास का उसने कथा निशेष, कह उसको अभिषेक की वर कर कोप विशेष। जैसे मांगे कह दिया लखन सिया सह राम, वन को जाते देख कर भूपति सब पलियाम। दुर्बल होते ही गए वे करते अतिशोक, रामचंद्र पुकारते अंत गए परलोक। अब सब तेरा राज है करिए शासन आप, निष्कंटक बना सर्वथा बिना राम वा बाप। तू तो राजा है सही पितृ देह करता, मिलकर ही सब सचिव से करे न कोई डाह, ऐसे शासन कीजिए। सुन सब वचन अति दुखदाई, भरत की मति बुद्धि चकराई। सिर पग तक वह कांपा ऐसे, पीपल पत्र पवन से जैसे। बोला वह अति पीड़ा पाता, तूने पाप किया है माता। राजवंश की रीति बिगाड़ी, राजधर्म की नींव उखाड़ी। रीति सनातन यह चल आई, पावे पद ज्येष्ठ जो भाई। इस पर क्षत्रिय सर्व हठीले, रहते कभी न होते ढीले। रामासन पर पैर टिकाना पाप कर्म है, मैंने माना जब तक है यह जीवन मेरा। पूरा हो न मनोरथ तेरा, राजा पद मुझे नहीं भाता। पीछे लाऊंगा मैं भ्राता, उसे राज सिंहासन देके
पत्नी बनाया, उसको मिले न सुख मन भाया। जिन्होंने षड्यंत्र रचाया, राघव को वन में बैठाया। पावे पाप बहुत वे भारा, जो पाता गोपाल हत्यारा। लगे पाप वृद्ध को मारे, होता जो अबला संहारे। पाप वही उसके सिर आए, जिसने रघुपति वन भिजवाए। न्याय से कर शासन जोहि, उसे मार कर पातक होहि। लेवे कर प्रजा न बचाए, डाकू दुर्भिक्ष नहीं मिटाए। लगे पाप भी जो उसको ही, पाप वही पावे जन सोही। जिसकी सम्मति से रघुराई, वन में गए सिया सह भाई। आग लगाए खेत जलाए, जन को विष देवे दिलवाए। पानी दूषित करे कराए, ऐसा अधम पाप जो पाए। जो पाप पाता दुराचारी, चोर दस्यु पर संपत हारी। पाप वही पावे वही भारी, जिसने वन भेजे सुखकारी। जाति मित्र का जो जन द्रोही, धर्म विरोधी जो जन होही। सती पत्नी को जो नर त्यागे, उस अधम को पाप जो लागे। पाप वही में राम विरोधी, धर्महीन जो जन वह क्रोधी। उच्च गति को वह ना जावे, अधम नीच वह जन कहलावे। ऐसे उसे विश्वास दिलाते, भरत अचेत हुए थे जाते। भूमि पर तब गिरावे त्यों ही, महल कलश भूचल से जोही। बोली वह सुत शठ दे लेते, दारुण दुख मुझे हो देते। बेटा तुम सौगंध न खाओ, रोकर मुझको नहीं सताओ। निश्चय है मन शुद्ध तुम्हारा, पुत्र तू है राम को प्यारा। राम वियोग में बनपत वाली, बात न जानो क्या कह डाली। मेरे कथन पर मन ना लाना, पहले कहा जो वह बुलाना। उसे गोद ले कंठ लगाती, बहती उसको शांत बनाती। वेदना सहित अति दुखदाई, भर
सर्वशक्तिमते परमात्मने श्रीरामाय नमः। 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 सर्वशक्तिमते